गुड मॉर्निंग गाइस। और आज हो रही है बारिश और हम हैं छत पे। यहाँ से दिख रहा है हमारे घर का व्यू और इस साइड दिख रहा है खेत का व्यू। और ये गाय वगैरह भैंस वगैरह पानी में भीग रही हैं और इधर लगे हुए हैं बील फ्रूट्स। यस। और मोनू इधर बारिश में गिल्ला हो रही है। मोनू आप भी बताओ, कुछ बारिश हो रही है ऐसे बताओ। आज दिन का बारिश है और इधर काऊ इधर भीग रही है और फूस नहीं खा रही है, फूस गिल्ला हो गया काऊ का। फूस गिला हो गया गाँव का। वो एक काऊ भीगता भीगता उसकी मुंह भी पानी से पिघल गया।